मछली पकड़ने के चक्कर में हम लोगों को भीगना ही पड़ रहा है। हाँ, देखो इतना पानी, मतलब कुछ भी निकल जाता है तो भाई है। हाई कर दे इधर, दे सुन नहीं रहा क्या? हाई कर दे, हाई कर दे, ऐसा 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 हाई कर दे। मिल गया रे, मिल गया मिल गया मिल गया। मछली मछली मतलब कि मछली मिल गया। पकड़ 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 पकड़। फिर से एक मिल गया गाइस, फिर से एक मछली फिर से मिल गया। तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए।